हेलो दोस्तों, नमस्कार। एग्जाम राज चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं आज आप लोगों को सरकारी रिजल्ट टूल्स के बारे में बताऊंगा। इस टूल्स का कैसे प्रयोग करके क्या हम कर सकते हैं दोस्तों। इमेज रिसाइज, जैसे आपका जो फोटो होता है उसको रिसाइज कर सकते हैं, कम या ज़्यादा आसानी से कर सकते हैं। आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पर आपको अपलोड इमेज पे क्लिक करना है। जैसे अपलोड इमेज पे करेंगे, कौन से फाइल में चाहिए, जेपीजी चाहिए, पीएनजी चाहिए या GI5 चाहिए, उसमें फिर यहाँ पर क्वालिटी डाल दीजिएगा और यहाँ पिक्सल लिख दीजिए। और यहाँ पर आप जो भी जिस भी मोड और जिस साइज में चाहिए वो साइज सिलेक्ट करके रिसाइज कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप दोबारा करना चाहते हैं, अपलोडेड अगेन पे क्लिक करके आप आसानी से दोबारा भी कर सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों। आगे आपका देखिए MPPEP टेम्पलेट, इस पे आप क्लिक करके इस टेम्पलेट को बना सकते हैं आसानी से और उसका यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपका ये देखिए छोटा सा हो गया, नेम लिखना है, नेम ऑफ फोटो, डेट ऑफ फोटो, यहाँ पर फोटो डालेंगे, सिग्नेचर डालेंगे, डिक्लेरेशन डालेंगे, कैप्चर डालेंगे और जनरेट टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे। आसानी से ये टेम्पलेट जनरेट हो जाएगा। आगे देखते हैं यहाँ पर रिज्यूम CV मेकर। जैसे कि आपने देखा होगा दोस्तों, रिज्यूम बनाने या बनाते हैं आप किस प्रकार से, वो भी ऑनलाइन घर बैठे बना सकते हैं। आप भी किसी आवश्यकता नहीं है, आपको अपना नाम लिखना है। अगर आप अपना हेडिंग डालना चाहते हैं CV तो CV पे लेंगे, या आप रिज्यूम पे लेंगे तो रिज्यूम डालेंगे। और यहाँ पर नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर, ईमेल ID, डेट ऑफ बर्थ, फादर नेम, मदर नेम, ये तो जर्नल है दोस्तों, आपको भरते चले जाना है। और जिस भी कैरी ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे वो आपका आ जाएगा। एक से ज़्यादा दोस्तों इसमें नहीं ले सकते, इसलिए एक सेलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पर अगर अदर और भी आपको कुछ में मेंशन करना है तो ये देखिए दिया गया है। और ये आपको क्वालिफिकेशन का कॉलम भी दे रखा है, ऐड करते जाएंगे दोस्तों, जितनी भी आपकी क्वालिफिकेशन ऐड होती जाएगी। और यहाँ पर प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है दोस्तों, जो आपको प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन देना चाहें तो आप इसी तरीके से ऐड करके दे सकते हैं। यहाँ पर एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन दे रखा है, अगर आपके पास एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन है वो भी डाल करके यहाँ पर लिख सकते हैं दोस्तों। वर्क एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो वर्क एक्सपीरियंस भी लिख सकते हैं और कैप्चर डालिए। और जिस भी टेम्पलेट में आपको CV बनाना है, जैसे इस टेम्पलेट में होगा, इस टेम्पलेट में होगा, इस टेम्पलेट में होगा, पहले आप उसको सेलेक्ट करके उसके बाद ही इस फॉर्म को फिलअप करिएगा। और फिलअप करने के बाद कैप्चर जैसे डाल करके सबमिट करेंगे, उसके बाद तुरंत आपका डाउनलोड हो जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, इस टूल के बारे में और खास बताते हैं। JPG टू PDF, अगर आपको JPG फॉर्म में दिया गया है उसको PDF में बदलना है तो आपको क्या करना है, JPG फाइल को उठाना है, PDF में आपका कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट, अगर आप ये भी चेक करना चाहते हैं दोस्तों कि आपकी टाइपिंग टेस्ट किस स्किल की है तो आप आसानी से चेक कर सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो दिया गया है फोटो नेम एंड डेट ऑफ ज्वाइनिंग, अगर आप डेट और फोटो दोनों लिखना चाहते हैं आसानी से इसमें मेंशन कर सकते हैं दोस्तों। फोटो साइनिंग ज्वाइन, अगर आप फोटो और साइन सिर्फ ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक करके फोटो और साइन को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको फोटो और डेट कैसे ज्वाइन करनी है, आपको इस पर क्लिक करने हैं। क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर जो भी नाम होगा, जैसे मेरा ये नाम है कुछ भी, और यहाँ पर मैं अपना डेट मेंशन कर दूँगा, जो भी डेट मेंशन करना चाहें। और यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया, यहाँ पर चूज फाइल पे जैसे क्लिक करेंगे और यहाँ पर चूज कर लीजिए। चूज करने के बाद यहाँ पर कैप्चर डालता हूँ, कैप्चर डालने के बाद आपका दोस्तों आसानी से बन के आ जाएगा और उसे उपयोग कर सकते हैं। आपको क्योंकि बहुत सारे फार्म भरते समय इसका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर देखिए आ गया, डेट आ गया और यहाँ पर नाम भी आ गया। बहुत आसानी से तरीके से इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों। ये वाला दोस्तों पहले से पे नाम था तो कोई दिक्कत नहीं है, ये डबल बॉर्डर नहीं आएगा, सिंगल बॉर्डर आएगा, आप आसानी से यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर JPG PDF रिसाइज, ये दोस्तों बहुत ही अच्छा टूल वर्क करता है दोस्तों, आप घर बैठे आसानी से यूज कर सकते हैं। आपको इस साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है दोस्तों, आसानी से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ओके, थैंक यू दोस्तों, बाय।